सितोप्लाज़ी चूर्ण ये एक आयुर्वेदिक फार्मूला होता है। इसमें मिश्री, दालचीनी, इलायची, वंशलोचन, पीपली होती है। सितोप्लाज़ी चूर्ण को खांसी, नज़ला, ज़ुकाम, गले में खराश, गले में दर्द को ठीक करने में यूज़ किया जाता है। ये सूखी खांसी में एज ए एंटी टिश्यू काम करता है। बार बार होने वाली सूखी खांसी के धक्कों को कम करता है, रोकता है। गीली खांसी जिसको कि वेट कफ बोलते हैं, उसमें ये एज ए एक्सपेक्टोरेंट काम करता है, फेफड़ों में जमे हुए बलगम को बाहर निकालता है। इसके अलावा ये निमोनिया, ब्रोंकाइटिस, अस्थमा के मरीजों में भी काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। बात करें इसकी डोज़ की तो बड़ों में इसको 3 ग्राम से लेकर 4 ग्राम दिन में 2 बार दिया जाता है और बच्चों में इसको आधे ग्राम से लेकर 1 ग्राम दिन में 2 बार सुबह शाम दिया जाता है। सूखी खांसी में इसको 1 चम्मच देसी घी के साथ मिलाकर देते हैं और गीली खांसी में यानी कि वेट कफ में इसको 1 चम्मच शहद के साथ मिलाकर देते हैं। इसका 60 ग्राम का पैक 142 रुपये का आता है और ये डाबर कंपनी का बहुत ही फेमस ब्रांड है।